नमस्कार दोस्तों, मैं विशाल वशिष्ठ आज आप लोगों के सामने एक बार फिर से हाजिर हुआ हूं और एक नए प्रोडक्ट के साथ। और आप लोगों को बताना चाहूंगा कि हाथ जोड़ के आप सभी से रिक्वेस्ट है कि मेरी वीडियोस को ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करके शेयर कीजिए, क्योंकि देखिए ये एंटरटेनिंग वीडियोस नहीं है जो कि आप देखें। सिर्फ ये जानकारी से संबंधित वीडियो है दोस्तों, ये सेहत से संबंधित वीडियो है। इन वीडियो के माध्यम से आप ही के परिवार में आपके बच्चे, आप खुद, आपकी बीवी, आपके भाई बहन, माँ बाप, बुजुर्ग को फायदा हो सकता है। तो आप लोगों से एक बार फिर से मेरी रिक्वेस्ट है कि हमारी वीडियोस को ज्यादा से ज्यादा लाइक शेयर किया जाए, ताकि किसी जरूरतमंद आप ही के किसी जानकार को इस चीज के माध्यम से मदद मिल सके। आज मैं एक नए प्रोडक्ट के साथ आप लोगों के सामने इंट्रोडक्शन ले रहा हूं, जो कि एक कफ सिरप है। जी दोस्तों, कफ सिरप सर्दियों का मौसम चल रहा है, सबको तकलीफ रहती है, छाती में भारीपन, कफ आ रहा है, सूखी खांसी आ रही है, तकलीफ रहती है बोलने में, रात को सोते वक्त सांस लेने में, नाक भरा रहता है, गला हरदम रुका रहता है, बहुत सारी तकलीफें हैं जो कि कफ सिरप ठीक करती है। हाँ जी बिल्कुल, अभी हम लोग अलग अलग तरह की एड्स देखते हैं जिनमें बोला जाता है कफ सिरप नहीं, ये ले लीजिए, वो ले लीजिए, अदरक कूट के, इलायची कूट के लीजिए। लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगा, हम लोगों ने कॉम्बिनेशन बनाया है, पूरी तरह से कंबाइंड है। इसमें सारी डिटेल्स हैं कि हम लोग क्या क्या डालते हैं इसके अंदर। जी, कागड़ा सिंगी है, पीपली है, सौंठ है, मुलहठी है, बासा, सोमलता, ये अलग अलग जड़ी बूटियां हैं जो कि कफ सिरप के तौर पे काम आती हैं। टोटली नो साइड इफेक्ट, कोई डाउजीनेस नहीं रहता। ज्यादातर आप एलोपैथी, मॉडर्न मेडिसिन की कफ सिरप लेते हैं तो आपको वो एक नशा रहता है हल्का सा, क्योंकि उनमें अल्कोहल होता है और भी चीजें होती हैं जो कि आपको डोजीनेस फील कराता है, मतलब सुस्ती। लेकिन हमारी किसी भी कफ सिरप में ऐसा कुछ महसूस नहीं होता। दूसरा, आप इन्हें 1 साल से लेके कितने भी बड़े आदमी को या औरत को, बच्चे को, बूढ़े को, किसी को भी दे सकते हैं। ये कफ सिरप लेने की विधि क्या रहती है दोस्तों? गर्म पानी। अक्सर हम लोग जो मतलब गलती करते हैं वो यही है कि लिक्विड ले लिया, फिर पानी पिया, गर्म है, गुनगुना है। नहीं, कफ सिरप जो है वो गर्म पानी में मिलाकर चाय की तरह पी जाए, उबलते हुए पानी में। उसके बाद उसका रिजल्ट देखिए आप। मैं बोलता हूं जी, ऐसे ऐसे पेशेंट्स जो कि इनहेलर लेते थे और बहुत सारी चीजों से का सेवन करते हैं, रेगुलर मॉडर्न मेडिसिन लेते हैं, उनको हम लोगों ने ठीक किया है। फिर बोलता हूं दोस्तों, एक लंबे तजुर्बे के बाद आज हम इस मुकाम पर हैं कि अपने हर तजुर्बे को वीडियो के माध्यम से आप लोगों तक पहुंचाए। हर पर्टिकुलर प्रोडक्ट अपने आप में एक एक्सपर्टीज है, पिछले 16 साल का तजुर्बा है। तो मैं आपको फिर बोलता हूं, अगर कोई भी साइनस यानी कि नजले का पेशेंट हो तो हमसे हमारे व्हाट्सएप के माध्यम से या ईमेल के माध्यम से, जो कि हमने कमेंट्स में या लिंक में दे रखा है, उसके माध्यम से हमसे जुड़े। पुराने से पुराना नजला दोस्तों, पुरानी से पुरानी खांसी, छाती की प्रॉब्लम, नाक की प्रॉब्लम, गले की प्रॉब्लम से हमसे एक बार जुड़े। हमारे व्हाट्सएप नंबर 8510017070 पर हमें व्हाट्सएप करें, हमसे जो। और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने जानकारों को, अपने दोस्तों को, भाई बंधु, मामा, नाना, फूफा, काका, मौसा, सबके साथ शेयर करें। और आप लोगों से फिर से हाथ जोड़ के मेरी रिक्वेस्ट है, अगर मुझसे कुछ गलती हुई हो तो मुझे माफ करें और मुझे सुझाव देते रहें, मेरे कमेंट्स में लिखते रहें आप। और अगली वीडियो कौन से पर्टिकुलर बीमारी के बारे में जानना चाहते हैं, यदि संभव हुआ तो मैं आप लोगों की मदद करूंगा। और अगर हमारे पास ऐसा कोई प्रोडक्ट हुआ तो आप लोगों को उसकी सेवा भी दी जाएगी। अभी के लिए मेरे चैनल को, विरासती ऑफिशियल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।